भरतपुर जिले की रहने वाली एक 60 वर्षीय महिला की अस्पताल में मिलने वाली खांसी की सिरप पीने से तबीयत बिगड़ने का एक मामला सामने आया है, जिस पर महिला को जिला आरबीएम अस्पताल में भर्ती करवाया गया। यहां उसका इलाज चल रहा है। दवाई वहाँ से लाया और 7 दिन है कि दवाई इनको नाम तो मुझे याद ना रही कि ज्यादा न लाए हम। नहीं, कहाँ से लाए? यहाँ पे सैटेलाइट के बाद सैटेलाइट। हाँ, अच्छा, वहाँ पे लाई दवाई। तो मैंने ये लाला ने तो ले ली 2-3 खुराक, यहीं में थी, ये कहीं में थी, ठीक है। यहाँ में थी। अरे या वो चक्कर आई, हमने जाने जाना तो वैसे चक्कर आ रहे तो बड़े बेग मारे। फिर मैंने एक रात को मैंने तो लई नहीं गोली नहीं काटी अपने। फिर कल लई तो मैंने 10 बजे लगी, 2 घंटा तो मैं फूल चुड़ी है, पता नहीं लगा मुझे को। फिर रात को 12 बजे, सही 12 बजे मेरे शरीर में गुरुए में कुछ चढ़ी, इनमें गुजार चल के गुजार है, ये बंद अपने आप दवाई ना लगे मैं।